तो सबसे पहले आते हैं साइकिल की डिस्क ब्रेक की कॉमन प्रॉब्लम के बारे में। तो ये वाला साउंड आपने जरूर सुन लिया होगा। तो ये वाला जो साउंड है वो डिस्क ब्रेक से आता है, लेकिन डिस्क ब्रेक से ऐसा साउंड क्यों आता है? काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि आपके ब्रेक के ऊपर ऑयल गिर गया है और आपको ऑयल क्लियर करने के लिए अभी वक्त नहीं है, तो आप एक छोटा सा ट्रिक अप्लाई कर सकते हैं। और दुकानदार कुछ ऐसा कर देता है कि पूरा साइकिल ही चेंज शायद करना पड़ता है। तो इसका एक काफ़ी इजी सॉल्यूशन है। Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest. Put me to the test and expect nothing less. Your checkers, I'm chess. What's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain. That's a blessing. New focus. हे गाइस, दिस इज द गरीब साइकिलिस्ट। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपनी साइकिल की डिस्क ब्रेक को कैसे मेंटेन कर सकते हैं और साइकिल के डिस्क ब्रेक में अगर प्रॉब्लम आए तो उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम डिस्क ब्रेक के मेंटेन के बारे में जाने से पहले हम साइकिल की डिस्क ब्रेक का जो पार्ट्स है तो इसको हम अच्छे से पहचान लेंगे। तो ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हैं इसे कहते हैं डिस्क। जो डिस्क का जो साइज है वो डिफरेंट होता है, 120, 160, 180, 203 ऐसा कुछ करके होता है। ये वाला जो छोटा सा मशीन आप देख रहे हैं इसे कहते हैं कैलिपर और मैकेनिकल एक्चुएटर। इसके अंदर रहता है डिस्क पैड और ये कनेक्टेड है हमारे साइकिल की ब्रेक वायर से। डिस्क ब्रेक टू टाइप्स का होता है। एक आता है ये वायर्ड वाला डिस्क ब्रेक जिसे हम मैकेनिकल डिस्क ब्रेक कहते हैं, एक आता है ऑयल डिस्क ब्रेक और हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक। तो हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक का प्राइस काफ़ी ज़्यादा होता है, वो नॉर्मल बजट साइकिल में नहीं आता। और ये जो पार्ट आप देख रहे हैं इसे कहते हैं एडाप्टर और होल्डर। ये जो पार्ट है ये हमारा जो मशीन है और एक्चुएटर है इसे होल्ड करके रखता है। तो सबसे पहले आते हैं साइकिल की डिस्क ब्रेक की कॉमन प्रॉब्लम के बारे में। तो ये वाला साउंड आपने ज़रूर सुन लिया होगा। तो ये वाला जो साउंड है वो डिस्क ब्रेक से आता है, लेकिन डिस्क ब्रेक से ऐसा साउंड क्यों आता है? तो डिस्क ब्रेक में ऐसा साउंड आता है इसलिए कि आप जब साइकिलिंग करते हो रोड का धूल मिट्टी डिस्क के ऊपर पड़ता है और ये ब्रेक पैड और डिस्क का जो रबिंग का साउंड है ये वाला वो साउंड है। तो इसको हम कैसे दूर करें? पहला जो बात, तो इसको हम कंप्लीटली कैंसिल नहीं कर सकते। ये साउंड थोड़ा बहुत रहेगा, लेकिन इस साउंड को हम थोड़ा मिनिमाइज कर सकते हैं। इसलिए आपको थोड़ा रबिंग अल्कोहल लगेगा और एक सूखा कपड़ा लगेगा और ऐसे आप अपनी रोटर को क्लीन कर सकते हैं। इसमें आपका साउंड थोड़ा सा मिनिमाइज हो जाएगा और ये साउंड को लेकर डरने की कोई बात नहीं। एक नॉर्मल साउंड है जो हर एक डिस्क ब्रेक में आता है। आप इसको रबिंग अल्कोहल से ही क्लीन करें, आप इसमें सैनिटाइजर से मत क्लीन करें, क्योंकि सैनिटाइजर में रहता है ग्लिसरीन और ये ग्लिसरीन आपको ब्रेक को स्लिपरी कर देता है और आपका ब्रेक ठीक से काम नहीं करता है। तो आप जब नए साइकिल खरीदते हो तब तो डिस्क ब्रेक सही से काम करता है, लेकिन कुछ दिनों बाद साइकिल का डिस्क ब्रेक ठीक से काम नहीं करता है, आपका ब्रेक का कैलिपर ठीक से काम नहीं करते है, आपका ब्रेक ठीक से नहीं पकड़ता। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि आपका ब्रेक कुछ दिन बाद लूज हो जाता है और ऐसे में आप अपनी साइकिल दुकान में ले जाते हो और दुकानदार कुछ ऐसा कर देता है कि पूरा साइकिल ही चेंज शायद करना पड़ता है। तो इसका एक काफ़ी ईजी सॉल्यूशन है। तो ये वाला जो एलन बोल्ट आप देख रहे हैं तो इसके अंदर आपको 5mm या 4mm की एलन की लगेगा। डिफरेंट साइकिल में डिफरेंट होता है। तो ये वाला स्क्रू आपको डाल देना है और थोड़ा सा टाइट कर देना है और आपका जो ब्रेक है वो काफ़ी टाइट हो जाएगा। तो इसको बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना है, आपको इसको धीरे धीरे टाइट करना है और आपको ब्रेक को चेक करते रहना है कि ये कितना तक टाइट हुआ। आप अगर इसको ज़्यादा ही टाइट कर दोगे तो आपका जो ब्रेक है वो लॉक हो जाएगा और आपका साइकिल ठीक से चल नहीं पाएगा और डिस्क का पैड में रब करते रहेगा। हमारा डिस्क ब्रेक में नेक्स्ट जो प्रॉब्लम आता है वो है ये जो डिस्क रोटर है और ये जो कैलिपर है, तो ये कैलिपर के बीच में रबिंग हो जाता है और एक मेटालिक साउंड आता है। तो ये वाला जो प्रॉब्लम है वो हम कैसे सॉल्व करें? तो छोटा छोटा बोल्ट टाइप का चीज़ देख रहे हैं इसे कहते हैं स्पेसर। तो ये स्पेसर को आपको अप एंड डाउन करना है। ये अप एंड डाउन करके ये जो कैलिपर है ये कैलिपर को आप ऊपर या नीचे ऐसे कर सकते हैं। तो ऐसे करके आप अपने कैलिपर को थोड़ा ऊपर करके देखिए कि आपका रोटर के साथ ये घिस रहा है या नहीं। ऐसे करके ये प्रॉब्लम आप सॉल्व कर सकते हैं। तो हमारा नेक्स्ट आता है ये जो ब्रेकिंग एडजस्टमेंट। काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि साइकिल का जो डिस्क पैड है ये रोटर के साथ घिस जाता है। आप कैसे पता लगाएंगे कि आपका जो डिस्क ब्रेक है ये प्रॉपर अलाइनमेंट है? अगर हम हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक की बात करें तो इसमें
अलाइनमेंट करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता, क्योंकि ये एक बार अलाइनमेंट हो जाता है और उसके बाद ये ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं देता है। लेकिन ये जो प्रॉब्लम आता है वो आता है मैकेनिकल डिस्क ब्रेक के साथ। ये जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। ये जो एलन बोल्ट है इसको हम लूज़ कर लेंगे और साथ ही साथ हम ब्रेक को भी दबा लेंगे। ये दबाने से क्या होगा, ये जो कैलिपर है ये पोजीशन में आ जाता है। आपको ये ब्रेक को छोड़ना नहीं है, आपको ऐसे ही दबा के रखना है और आपका जो बोल्ट है इसको आपको टाइट कर देना है। तो ये एक हो गया, ये एक ऐसे आप अपनी डिस्क ब्रेक को अलाइनमेंट कर सकते हैं। और दूसरा जो पोर्शन है वो है आप अपनी आंखों से देख के आप अपनी डिस्क ब्रेक को अलाइन कर सकते हैं। तो अगर आपके साइकिल में डिस्क ब्रेक पहले से इंस्टॉल नहीं है तो आफ्टर मार्केट आप इसे इंस्टॉल मत करें, क्योंकि ये आपको फ्यूचर में तकलीफ देगा। काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि आपके ब्रेक के ऊपर ऑयल गिर गया है और आपको ऑयल क्लियर करने के लिए अभी वक्त नहीं है, तो आप एक छोटा सा ट्रिक अप्लाई कर सकते हैं। आप इस ब्रेक के ऊपर थोड़ा सा धूल लगा ले, धूल मिट्टी थोड़ा सा लगा ले, तो इससे आपका ब्रेक पहले से बहुत बेटर परफॉर्म करेगा। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर देना, अगर चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। अगर साइकिल रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपको करना है तो मेरा इंस्टाग्राम में आप DM कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और साथ ही साथ इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर लेना है एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।